ये बलेनो में कॉलम की प्रॉब्लम थी, वही चिपकने वाली, तो इसको कर दिया हमने। बाकी इसका कारपेट पूरा गीला था, पानी बारिश का जा चुका था, तो कारपेट वगैरह खोल के साफ़ करके लगेगा दोबारा। उसके बाद उसको फिर ड्राई क्लीन करवाएंगे पूरी गाड़ी, जिससे वो स्मेल वगैरह ना रहे। और एक इसमें और प्रॉब्लम थी कि इसका इंडिकेटर जब हम चला रहे थे राइट या लेफ़्ट जो करते हैं, तो ये साउंड नहीं कर रहा था। मतलब एक टिकलिंग साउंड आती है टिक टॉक टाइप में, टिक टिक जो करती है, वो नहीं कर रही थी। तो क्या क्या रीज़न होते हैं, ये स्पीकर से कनेक्टेड होता है या अलग से डिवाइस लगी होती है, या अलग से कोई क्या चीज़ होती है, कमेंट में बताएं।